1,24,000 में सिर्फ 9 नबी हैं जिनसे अल्लाह ने बरा रास्त खिताब किया कुरान में, 9। उनमें से एक से आदम, या आदम, नूह, या नूह अहबत बसलाम, या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्ना, या इब्राहीम क़द सद्दक़्ता रुया मा तिल्का बियमीनिका या मूसा, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफा, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलाम, या यहया ख़ुज़िल किताब बिक़ुव्वा, या ईसा इब्न मरियम। 8 पहले और 9वें अपने हबीब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।